कानपुर का ऐसा मंदिर जो बारिश की भविष्यवाणी करता है, ये है बेहटा गांव का जगन्नाथ मंदिर। ग्रामीण बताते हैं कि बारिश होने के 6-7 दिन पहले मंदिर की छत से पानी की बूंदें टपकने लगती है। इतना ही नहीं, जिस आकार की बूंदें टपकती है उसी आधार पर बारिश होती है। हैरानी की बात यह भी है कि जैसे ही बारिश शुरू होती है, छत अंदर से पूरी तरह सूख जाती है। इसकी दीवारें 14 फीट मोटी है। मंदिर किसने बनवाया ये तो नहीं पता, लेकिन आखिरी बार 11वीं शताब्दी में इसका जीर्णोद्धार हुआ था।